Hello everyone, all my lovely 8th graders, welcome to your Unacademy class with educator Nehal Agarwal. Yes, but for all our new joiners and all our new viewers, I have an amazing and exciting news for you all before we begin onto this journey of learning social sciences and making social sciences absolutely fun with me along with you all. So yes, you might be wondering what the great news is, right? So you can see it right on your screens. Yes, you can now ace your exams with Unacademy using Unacademy plus an iconic subscription jis pe ab aapko flat 10% off mil raha hai agar aap mera code NA01 use karte ho. Yes, you heard it right. If you now use my code NA01, you will be able to get flat 10% off. Yes, absolute flat 10% off on Unacademy iconic and plus subscription. Let me quickly introduce myself to all our new viewers and all our new joinees for today. I am Nehal Agarwala, your educator. And if you haven't checked out my earlier videos on social studies in the chapters that I have covered, please don't forget to go back and check out those videos too. And do like, share and subscribe to my channel and come back here every day at 6:30 p.m. where we together get on this journey of making social sciences fun and learning social sciences and the three facets of it, civics, geography and history. Yes, we cover it all here. Okay, so now what are these subscriptions, right? I told you about the plus subscription, I told you about the iconic subscription, but you might be wondering ki aakhir ye subscription hai kya, right? What are the benefits that I get for it? And what is this subscription on which there's this massive offer of flat 10% off if you use the code NA01? So if you use the plus subscription, you will get a chance to have unlimited access to all the classes from the comfort of your home and the opportunity to learn from some of the top educators of India on the Unacademy platform. Yes, saath hi saath aapko regular doubt clearing sessions milega after you've had access to all of these courses, after you've had lessons from some of these top educators. I'm sure that you might have some very interesting questions in your mind, right? So to address all of these questions, to address all of these doubts and to ensure, you know, you can ace the art of writing answers, we at Unacademy train you with that by exhaustively covering your syllabus of various subjects. Saath hi saath hum aapko kafi personal mentorship or guidance bhi provide karte hain on this platform, and we also provide you well curated notes in the form of PDF and study material to ensure ki ye sare jo lectures hai, ye sare jo different benefits hai, ye sare jo different classes hai, wo aapke fingertips pe ho. Also, we at Unacademy sincerely believe ki aapka progress track karna hamare liye bahut zaruri hai, and for you also to know ki aapka progress kaisa ja raha hai, aap apne exam ke ko ace karne ke target se kitne close hai. And that is why we plan practice tests for you, we hold live test series for you taki you can be prepared for an exam kind of situation, and we also organize batch courses, and all of these benefits are available on one single platform if you subscribe to Unacademy Plus, right? And just pe ab aapko 10% off bhi hai. Okay, now these are the various pricing lists as you can see on your screens. This is for iconic, jiske benefits ke bare mein main jaldi baat karungi, but this is the pricing list for plus subscription. As you can see that you can subscribe for different months ranging from 6 months to 12 months, right? But as you would see that the monthly charges of per month charge, sorry, the per month charge is more for 6 months, but it is lesser for 24 months, right? So the funda is very simple. The more months you subscribe for, the lesser is the price, but the more are the benefits. Agar aap hamare plus subscription or plus channel se jud jate ho to, aur aapko isi price pe abhi 10% off bhi mil rahi. Yes, you're also getting 10% off on this price if you use my code NA01. So pehle jo aapko 24 month ka pack 1042 mein mil raha tha, ab aapko wo pack keval 938 mein mil raha hai, right? Similarly sare packs pe ab aapko 10% off mil raha hai.
So don't forget to check out our different price listings for the different monthly subscriptions and packages, and make sure to use my code NA01 to get flat 10% discount on these various combinations. साथ ही साथ हमारे पास आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है जो एक लेवल ऊपर है और जो एक लेवल ऊपर आपको लेकर जाता है टू एस योर एग्जाम्स. Quran Academy iconic subscription also, the funda is the same. We have various months and packages available starting from 6 months to 12 months. But the more months you subscribe for, the lesser is the per month charge and the more are the benefits. So don't forget that funda, all my dear children, whenever you're selecting the best plan for you all. Now you would ask you what are the added benefits of iconic subscription, right? So iconic subscription mein aapko plus wale benefits to milte hi hai. Saath hi saath you also get some added benefits. And what is it? You get a personal mentor, right? So mentorship or guidance plus subscription pe bhi hai. But ek personal one-on-one mentorship aapko iconic subscription ke through milta hai. And what do these mentors do for you? They prepare a study schedule for you. Yes, they will tell you ki aapko kitne time mein kaise course cover karna chahiye aur aapko kaise padhna chahiye. They will basically prepare a complete roadmap for you, a complete schedule for you that will help you and that will make sure that you ace your exams. You get nothing less than the best marks that you deserve, right? साथ ही साथ वो आपके वीकली प्रोग्रेस रिपोर्ट भी प्रिपेयर करते हैं जो आपका परफॉर्मेंस बताता है, आपका अटेंडेंस बताता है इन द डिफरेंट लाइव क्लासेस जिसके पास आपका अनलिमिटेड एक्सेस है, राइट? सो यू आर गेटिंग ऑल ऑफ दोस सब्सक्रिप्शंस, ऑल ऑफ दोस बेनिफिट्स व्हिच आई मेंशन इन द प्लस सब्सक्रिप्शन. बट ये एडेड बेनिफिट्स भी है. लाइव वन ऑन वन डाउट क्लियरिंग सेशंस भी आप अटेंड कर सकते हो और अपने जितने भी अकेडमिक कंसर्न्स और डाउट्स हैं उनको रिकॉर्ड, उनको क्लैरिफाई कर सकते हो. साथ ही साथ एक एडेड बेनिफिट आपके पेरेंट्स के लिए. यस, ऑल माय किड्स एंड द लवली पेरेंट्स हैव जॉइन्ड फॉर मी टुडे, दिस आल्सो बेनिफिट फॉर यू. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस अबाउट योर किड, अबाउट द प्रोग्रेस, अबाउट एनी एकेडमिक कंसर्न, यू कैन गेट इट क्लैरिफाइड विद आवर पर्सनल मेंटर जस्ट यूजिंग द आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन. इन एडिशन टू दैट, जो बाकी प्रैक्टिस टेस्ट वगैरह आपको प्लस सब्सक्रिप्शन पे मिल रहा है, आपको इसमें एडेड बेनिफिट्स मिलते हैं. यू गेट मॉक टेस्ट, you get live quizzes, you get live test sessions with in collaboration with some of the top educators who cover exhaustively the entire syllabus of the subject. So make sure that you do check out both the iconic and plus subscription, various plans and combinations and packages, and make sure to choose the best one for you all. Okay, on that amazing note, let's begin with today's class. So last class, as promised, today we're going to begin with the second chapter of your geography, social studies portion. So if you want to quickly go grab your books, go grab your books. Otherwise, stick with me here as we go ahead and as I run you through a presentation and as we get on this journey of exploring the vast, you know, geographical diversity of India. The second chapter, the first chapter that we talked about was about resources. What is the utility of a resource? What makes a resource valuable, right? And what are different resources? What are the different kinds of natural resources, renewable resource, non-renewable resource? And then we also talked about what do we mean by man-made resource and the development of human resource too. These are the different topics that we covered within resources. So for the new joiners, if you haven't already checked out Geography Chapter 1, please go back to my channel and YouTube playlist mein us chapter ko check out karna mat bhooliye, right? So that you know that you have a continuity when we are getting on to this journey. So for your convenience, to make it easier for you, kyunki Geography ka Chapter 2 thoda bada hai, so yes, I've divided this chapter into two parts, so aapke liye it becomes easier to follow, right? So aaj we'll be discussing the first part. The name of the second chapter is Land, Soil, Water, Natural Vegetation and Wildlife Resources. So I have a question for you all. What are these resources? Are all of these resources natural resources or are all of these resources man-made or human resources, right? So think about it and reply to me about it in the chat box. Yes, recall, jog your memories, go back to chapter 1 and do tell me what your answer is in your chat box. Let's keep the academic energy and let's keep the intellectual energy flowing, right?
सो आज हम सिर्फ इनके दो कॉम्पोनेंट्स को कवर करेंगे राइट. वी विल बी कवरिंग अबाउट लैंड एंड सॉइल एज अ रिसोर्स टुडे. बट लाइक वी बिगिन एवरी क्लास बाय मेकिंग अ माइंड मैप एंड बाय चेकिंग आउट व्हाट आर द कंटेंट्स दैट वी हैव फॉर टुडे, ताकि आप प्रिपेयर्ड हो मेरे साथ ये जर्नी पे जाने के लिए. सो लेट्स सी व्हाट आर द कंटेंट्स दैट वी विल बी कवरिंग टुडे. तो पहले वी विल बी टॉकिंग अबाउट लैंड एज अ रिसोर्स राइट. We talked about what is a resource. Anything that helps to satisfy a human need is a resource, right? So does land help to satisfy a human need? Think about it. Where would we be standing if there was no land? Where would cars be moving if there was no land? So it does help us to satisfy our need, right? It does help us to travel from one place to another. It does help us. It does provide a ground for us to stand, right? So land is a resource. So how, what is the different characteristics of land as a resource? What is the use of land as a resource? What are the different ways in which land as a resource is used? And what are the changes that have happened in the usage pattern of the land, right? कि पहले land को कैसे use किया जाता था और अब land को किन चीजों के लिए use किया जाता है, कि usage pattern में क्या changes आए हैं, that is the first thing that we'll be talking about. सेकेंड हम देखेंगे लैंड कैसे डिग्रेड हो रहा है, दैट इज लैंड की क्वालिटी कैसे डिक्रीज हो रही है एंड व्हाट कैन वी डू टू कंजर्व दिस लैंड रिसोर्स राइट. सो दैट इज द सेकेंड टॉपिक दैट वी विल बी लुकिंग एट. थर्ड, नाउ वी मूव एट द नेक्स्ट रिसोर्स व्हिच इज सॉइल. नाउ वी लुक एट व्हाट मेक्स सॉइल अ रिसोर्स राइट. व्हाई इज सॉइल अ रिसोर्स एंड देन वी लुक एट द फॉर्मेशन, कि सॉइल फॉर्म कैसे होता है, व्हाट इज द प्रोसेस बाय व्हिच सॉइल इज फॉर्म. And finally, the last topic that we look at is soil degrade kaise hota hai. The soil, the mitti that we talk about in which plants grow and everything else happens. How is the quality of that soil getting degraded? The quality kaise decrease ho rahi hai, wo kaise harm ho raha hai. And what are the different ways that we can use to conserve this soil, right? To ensure that the soil ki quality conserve rahe aur wo aur zyada degrade na. So without wasting any time, let's quickly delve into the first topic for today, that is land as a resource. Yes, all my dear children, as you already know, that 70% of the earth's surface, jo hamara earth hai, jo hamari prithvi hai, 70% of it is covered with water, right? That is why when you look at the earth, ya koi bhi globe ka image dekhte ho, I'm sure you must have seen ki aapko kafi zyada blue dikhta hai and kafi kam, you know, you see this orangish brownish color. That is because the blue color represents water, right? So 70% jo earth ya prithvi hai, that is covered with water and only 30% is covered with land, right? And 90% of the world population, you know, जो 90% है हमारे देश का population, वो only 30% occupy करता है. So देखो बड़े तरीके से सोचो कि 30% है land, 70% है water. उस 30% का भी सिर्फ 30%, right? Only 1/3 of that 30% में ही सिर्फ 90% लोग रहते हैं, right? जो बाकी का 70% land है, that is either uninhabited, that is no one lives on that land, या फिर it is sparsely populated, that is very less people live on that land, right? So that is very important, कि जो है तो उसके वजह से जो population density है वो काफी, you know, वो काफी ज्यादा concentrated है, that is कि काफी सारे लोगों ने काफी छोटी सी जगह को occupy करके रखा है, क्योंकि only 30% of that 30%. So इसको मैथमेटिकल वे में समझिए, ठीक है, थोड़े मैथ्स को अप्लाई करते हैं. ये अर्थ है टोटल 100%, 70% इसमें से वाटर है, 30% लैंड है. अब वाटर को भूल जाइए बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट लैंड. तो इस 30% का भी सिर्फ 30%, ओनली 30% ऑफ दिस इज ऑक्यूपाइड बाय पीपल, राइट. बाकी जो 70% है लैंड का, दैट इज ईदर अनइनहैबिटेड, दैट इज पीपल डोंट लिव ऑन इट, और बहुत कम लोग रहते हैं, दैट इज वेरी स्पार्स पीपल लिव ऑन इट. तो जो 90% पॉपुलेशन है अर्थ का, जितना भी पॉपुलेशन है, 8 बिलियन, 9 बिलियन, यू नो, जितना भी टोटल पॉपुलेशन है उसका 90% यहाँ पे रहता है, और बाकी जो 10% है वो इतनी जगह पे रहते हैं, विच इज इधर अनइनहैबिटेड, मतलब कुछ जगह पे तो लाइफ भी पॉसिबल नहीं है, या फिर कुछ जगह पे बहुत कम लोग रहते हैं, राइट. अब आप बोलोगे कि मैम 90% पॉपुलेशन यहाँ पे रहता है और सिर्फ 10% मेजोरिटी ऑफ द एरिया, मतलब 70% में रहता है, तो
इसका कारण क्या है? इसका कारण क्या है कि पॉपुलेशन इतना अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, इतना अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है कि 90% जो लोग है वो सिर्फ 30% ऑफ द एरिया में रह रहे हैं, बाकी के 10% 70% ऑफ द एरिया में ऐसे फैल के रह रहे हैं, या फिर कुछ एरिया में तो लोग ही नहीं रह रहे, राइट? दैट इज मेनली बिकॉज ऑफ टू रीजंस. वन, क्योंकि जो ये बाकी 70% एरिया है, इसका जो क्लाइमेट है वो ऐसा है दैट मेक्स इट इम्पॉसिबल फॉर पीपल टू लिव, राइट? तो ये देयर टू फैक्टर्स, इधर जो क्लाइमेट है वो काफी डिफरेंट होता है, जिसके वजह से डिफरेंट जगहों पे डिफरेंट पॉपुलेशन कॉन्सेंट्रेशन है, या फिर लैंड की कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत डिफरेंट है. जैसे आप देखो कि माउंटेन पे लोग कम रहते हैं बट प्लेन्स पे ज्यादा लोग रहते हैं, राइट? तो सिमिलरली जो स्पार्सली पॉपुलेटेड एरिया, जैसे जहाँ पे बहुत कम लोग रहते हैं, जैसे स्टीप माउंटेन्स हो गया, स्लोप्स हो गया, डिजर्ट हो गया, रगेड टॉपोग्राफी हो गई, थिक फॉरेस्ट हो गया, ये सब जगह पे जहाँ पे लाइफ इज रिलेटिवली मोर डिफिकल्ट देन इन एरियाज लाइक प्लेन्स, प्लेटूज, ये सब एरिया पे. तो ये सब एरियाज मोस्टली स्पार्सली पॉपुलेटेड है एंड ये सब एरियाज काफी ज्यादा लैंड एरिया कवर करता है, राइट? और डेंसली पॉपुलेटेड एरिया हो गया जैसे जो रिवर्स के पास है, जहाँ पे एग्रीकल्चर ईजी होता है, प्लेन्स के पास है, तो वहां पे ज्यादातर लोग रहते हैं. इनफैक्ट क्लाइमेट की वजह से भी, जैसे अंटार्कटिका जैसी जगह है जहाँ पे क्लाइमेट बहुत ही कोल्ड है, या फिर सहारा डिजर्ट जैसी जगह है जहाँ पे क्लाइमेट बहुत ही हॉट है, राइट? तो वहां पे कम लोग रहेंगे, ऑल्दो वो काफी बड़ा जगह कवर करता है. अंटार्कटिका तो अपने आप में कॉन्टिनेंट है एंड इट कवर्स अ लॉट ऑफ एरिया, राइट? बट बिकॉज इट इज ऑलमोस्ट नियरली इम्पॉसिबल फॉर पीपल टू लिव देयर, इसीलिए वो लैंड मोस्टली अनइनहैबिटेड है या फिर वहां पे बहुत कम लोग रहते हैं. तो या तो क्लाइमेट की वजह से या फिर लैंड के कैरेक्टरिस्टिक्स के वजह से, जैसे माउंटेन हो गया या रगेड टॉपोग्राफी हो गई या फिर यू नो बहुत उबड़ा खाबड़ा लैंड या फिर फॉरेस्ट हो गया, इन सब जगह पे बहुत कम लोग रहते हैं. तो क्लाइमेट और लैंड के कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से ये डिपेंड करता है कि पॉपुलेशन कैसे डिवाइडेड होगा. एंड बिकॉज ये इतना ज्यादा वेरीड है, ये इतना ज्यादा वेरी करता है, इसीलिए जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी इतना वेरी करता है और वो इतना अनइवन है, राइट? तो नाउ अब हम तीन चीजें पढ़ने वाले हैं. पहला, लैंड एज अ रिसोर्स, हाउ कैन वी से दैट लैंड इज अ रिसोर्स. दूसरा, लैंड का काम क्या होता है, व्हाट इज द यूज ऑफ लैंड. थर्ड, हाउ कैन वी कंजर्व द लैंड दैट वी थिंक इज अ रिसोर्स, राइट? तो नाउ लैंड यूज, तो लैंड इज यूज फॉर अ लॉट ऑफ पर्पसेस, राइट? जो आप लैंड देखते हो, जमीन देखते हो, उसको बहुत सारे पर्पस के लिए यूज करते हैं. माइनिंग, राइट? अब माइनिंग इज बेसिकली डिगिंग ऑफ लैंड, डिगिंग ऑफ लैंड, ताकि वो अंदर से रिसोर्सेज निकाल पाए, जैसे कोल, आयरन, गोल्ड, डायमंड, ऑयल, ये सब माइन करके, खुदाई करके डीप होता है वो, उनको माइन करके यूजुअली निकाला जाता है, राइट? सो दैट इज नोन एज माइनिंग. सेकेंड इज एग्रीकल्चर. थर्ड इज लैंड कैन बी यूज टू बिल्ड हाउसेज. लैंड कैन बी यूज फॉर फॉरेस्ट्री, दैट इज टू ग्रो ट्रीज एंड टू मेक फॉरेस्ट. लैंड कैन बी यूज टू मेक इंडस्ट्रीज, टू मेक रोड्स. तो लैंड वो जमीन एक ही है बट उसका यूज इतना सारा है, राइट? अ लैंड कैन बी पुट टू एज मेनी यूज एंड द वे यू वॉन्ट टू यूज इट. बट लैंड किस तरीके से यूज होगा, लैंड किस काम के लिए यूज होगा, वो काफी सारे चीजों पर डिपेंड करता है. पहले उस रीजन की टोपोग्राफी कैसी है, वॉट इज द टोपोग्राफी लाइक, उस लैंड का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, राइट? वॉट इज द सॉइल एंड द मिनरल क्वालिटी ऑफ दैट लैंड लाइक. What is the climate जहाँ पे वो land है, and what is the water availability, right? For example, अगर if it is closer, if the land is closer to a water body, तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पे agriculture बहुत fertile होगा, so that land might be used for agriculture. या फिर आजकल industries भी water sources के पास मिलती है. Similarly, अगर climate ऐसा है कि you know कि climate काफी ज्यादा, it's like Sahara desert, so of course it is not very suitable for agriculture. द लैंड माइट नॉट बी पुट यूज फॉर एग्रीकल्चर, बट वहां पे माइनिंग काफी ज्यादा हो सकती है. सिमिलरली सॉइल की क्वालिटी कैसी है, इफ द सॉइल इज थिक, इफ द सॉइल इज नाइस, तो एग्रीकल्चर हो सकता है. फॉरेस्ट्री के लिए यूज होता है. टोपोग्राफी, प्लेन्स है तो एग्रीकल्चर यूज हो सकता है. माउंटेन्स है तो डिफरेंट टाइप ऑफ फार्मिंग हो सकता है. तो लैंड किस चीज के लिए यूज होगा, वॉट इज द काइंड ऑफ यूज दैट, वॉट इज द काइंड ऑफ, वॉट यूज वुड द लैंड बी पुट टू, विल डिपेंड ऑन दीज फोर फैक्टर्स. टोपोग्राफी, सॉयल एंड मिनरल्स, क्लाइमेट कैसा है, और वाटर की अवेलेबिलिटी है या नहीं है उस लैंड के आसपास, राइट? और उसके बेसिस पे लैंड कैन बी यूज फॉर एग्रीकल्चर, माइनिंग, बिल्डिंग हाउसेस, इंडस्ट्रीज, कुछ भी कारण के लिए वो लैंड यूज हो सकता है.
नाउ आई टोल्ड यू इनिशियली भी जब हम माइंड मैप बना रहे थे कि हम आज क्या चीजें पढ़ने वाले हैं, कि जो लैंड जिस चीज के लिए यूज होता है, जो पैटर्न है लैंड यूज का, वो ओवर द टाइम काफी ज्यादा चेंज हो चुका है. फॉर एग्जाम्पल, आई एम श्योर कि आपने ये स्टोरी सुनी होगी, लाइक द लॉट ऑफ टाइम्स व्हेन माई ग्रैंड फादर एंड माई ग्रैंड मदर यूज टू से, यार हम जहाँ पे अभी रहते हैं ना, वहां पे पहले सिर्फ दूर दूर तक जंगल ही जंगल दिखता था. अब हम देखते हैं तो आफ्टर 5 decades, करीब 50 साल बाद, यू नो, सारे जंगल को काट के यहाँ पे बिल्डिंग्स आ गई है, हाउसेस आ गए, मॉल्स आ गए, राइट? समटाइम्स व्हेन दे इवन शो यू पिक्चर्स, इनफैक्ट आप अपने पेरेंट्स के टाइम पे सोच लो, आई वॉज, यू नो, 2 या 3 दिन पहले आई वॉज लुकिंग एट द पिक्चर्स जहाँ पे मेरे पेरेंट्स हॉलीडे पे जाके आए थे, राइट? एंड दैट बीन टू जम्मू एंड कश्मीर. एंड रिसेंटली मैं जम्मू कश्मीर जाके आई थी, तो आई वेंट टू द सेम प्लेस, राइट? एंड मैं बोल रही हूँ, यार ये सेम प्लेस इतना डिफरेंट कैसे लग रहा है? बिकॉज द लैंड इज द सेम, बट द यूज, द वे द लैंड वॉज यूज एंड द पर्पज फॉर विच द लैंड वॉज यूज हैज चेंज्ड अ लॉट इन रीसेंट टाइम्स, राइट? क्योंकि जो क्वालिटी है लैंड की, दैट ऑल्सो डिफर्स फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, राइट? फॉर एग्जाम्पल, द क्वालिटी ऑफ लैंड दैट यू विल फाइंड इन साउथ इंडिया विल नॉट बी द सेम दैट यू विल फाइंड इन वेस्ट इंडिया, लाइक डेजर्ट. Right, similarly the quality of land जो गंगा प्लेन्स के सामने, that is not the same as the quality of land जो आपको शायद नॉर्थ ईस्ट के माउंटेन्स में मिलेगा, राइट? तो क्वालिटी ऑफ लैंड जगह टू जगह डिफर करता है, राइट? पहले क्या होता था कि पहले क्योंकि पॉपुलेशन इतना ज्यादा नहीं था, तो लोग क्या करते थे, फॉरेस्ट ज्यादा था, तो लोगों को ज्यादा बिल्डिंग्स की डिमांड नहीं थी, रहने की जगह की डिमांड नहीं थी, फूड की डिमांड नहीं थी, इतने, यू नो, चीजों की डिमांड नहीं थी. तो उस समय दैट इज वाई प्रोबेबली ग्रीनरी वॉज मोर, या प्रोबेबली इसीलिए आपके दादी परदादी लोग कहते थे, यार दूर दूर तक जंगल ही जंगल दिखते थे. बट नाउ व्हाट हैपेंस, एज द पॉपुलेशन इज ग्रोइंग, जो कम्युनिटी लैंड्स है, दैट इज लैंड विच इज फॉर द यूज ऑफ कम्युनिटी, आई विल टेल यू व्हाट इज अ कम्युनिटी लैंड, राइट? अब उसको छीना जा रहा है और उसको कमर्शियल यूज में यूज किया जा रहा है. कमर्शियल यूज मतलब कि उसमें बिल्डिंग्स बनाए जा रहे हैं, उसपे इंडस्ट्रीज बनाए जा रहे हैं, कमर्शियली यूज किया जा रहा है. मतलब कमर्शियल मतलब जिससे कोई प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस हो, राइट? यूजुअली कम्युनिटी रिसोर्सेज में कोई प्रॉफिट नहीं होता, बट कमर्शियल जैसे ही होता है उसमें कोई प्रॉफिट होना शुरू हो जाता है. लाइक हाउसेस बन रहे हैं अर्बन एरियाज में, एग्रीकल्चरल लैंड्स बन रहे हैं रूरल एरियाज में, राइट? तो इन सब के वजह से क्या हो रहा है, जो लैंड की क्वालिटी है वो काफी डिग्रेड हो रही है, सॉइल की जो क्वालिटी है वो इरोड हो रही है, राइट? लैंडस्लाइड्स हो रहे हैं, डिजर्टिफिकेशन हो रहा है, सूखा पड़ रहा है, ड्राउट्स आ रहे हैं, राइट? क्योंकि क्या होता है, सॉइल को होल्ड करने के लिए आपको ट्रीज चाहिए होता है, बट अगर ट्रीज ही नहीं है और आप ट्रीज को काटते जा रहे हो, फॉरेस्ट को काटते जा रहे हो, कम्युनिटी लैंड लेते जा रहे हो, ग्रासेस को काटते जा रहे हो, तो दैट लैंड बिकम्स कंप्लीटली एम्प्टी. सो देयर इज नो ट्री, नो प्लांट टू होल्ड दैट सॉइल. So after a point of time, the quality of that soil becomes absolutely bad and उस जगह पे पूरा सूखा पड़ जाता है, and the land looks like a desert, एकदम barren, उजड़ा हुआ जमीन लगता है, right? And of course the quality of the land also degrades, soil की quality degrade हो जाती है, और landslides usually आपको hilly areas या mountain areas में दिखेंगे, right? जहाँ पे लोग mountains को काफी ज्यादा mine कर देते हैं वहां पे, right? खुदाई कर करके या फिर काफी ज्यादा ओवर कल्टिवेट कर देते हैं, ओवर ग्रेस कर देते हैं, मतलब अपने कैटल्स को जिनको वो डोमेस्टिकेट करते हैं, भेड़ बकरी को ले जाके बहुत ज्यादा उनको ग्रेस करवा देते हैं, बहुत ज्यादा उनको खाना खिला देते हैं, राइट? तो बिकॉज ऑफ दैट यूजुअली माउंटेन एरियाज में वो जो लैंड की क्वालिटी है वो खराब हो जाती है, एंड इसलिए जब बहुत ज्यादा बारिश होती है या कुछ अर्थक्वेक होता है कुछ होता है, तो काफी ज्यादा लैंडस्लाइड्स आती है. इट इज इन न्यूज, आपको ये न्यूज में हर टाइम मिलेगा कि जैसे बारिश का सीजन आया, हिमाचल उत्तराखंड इन सब जगह पे काफी भारी भड़कम तरीके से लैंडस्लाइड्स होने लग गई, राइट? विच किल्स लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ पीपल, राइट? सो दैट इज हाउ द लैंड यूज पैटर्न हैव चेंज्ड इवेंचुअली. कि पहले देयर वाज मोर कम्युनिटी लैंड. व्हाट इज कम्युनिटी लैंड? लैंड दैट वाज ओन्ड बाय ऑल द मेंबर्स ऑफ द कम्युनिटी. जैसे आप पार्क देखते हो अपने पास, राइट? दैट इज अ कम्युनिटी लैंड. आप नहीं बोल सकते कि वो मेरा पार्क है, राइट? दैट इज फॉर द यूज ऑफ द होल कम्युनिटी, राइट? Similarly, all the public roads that you see, that is all community road, right? So that is a common property of all the people. Just because you are a person of India, you can have access to that park, right? Similarly, kuch pond, even that is a community resource, right? But private land kya hota hai, jo individual owns karte hai. Jaise aapka ghar is your own private land. Aap ek building banate ho, that is your own private land. Ek agriculture land hai, jo kisi ek farmer ne kharida, to wo ek uska khud ka private land hai. Koi bhi community aake usse जो चाहे, यू नो, चीजें नहीं ले सकता.
जैसे कि पहले ऐसा होता था कि बहुत बड़े बड़े बाग होते थे, है ना, तो वो बाग कुछ कुछ ऐसे होते थे, कुछ कुछ ट्रीज, यू नो आपने सुना होगा कि अभी भी व्हेन यू माइट गो टू योर विलेजेस कि कुछ कुछ बाग या गार्डन होते हैं जहाँ पे गुआवास या ये सारे फ्रूट्स या मैंगोज होते हैं, राइट. तो नाउ मोस्ट ऑफ दीज जो बाग है, मोस्ट ऑफ दीज गार्डन आर ओन बाय पीपल. अर्लियर दे यूज टू बी ओन बाय कम्युनिटीज, तो पीपल यूज टू गो क्लाइंब अप द ट्रीज एंड टेक ऑल ऑफ दोज फ्रूट्स, बट नाउ दैट इज नॉट द सिचुएशन, बिकॉज ज्यादा से ज्यादा वो जो कॉमन लैंड है, कम्युनिटी लैंड है, उसको प्राइवेट लैंड में बदला जा रहा है. लोग खरीद रहे हैं ताकि वो उसे प्रॉफिट कर सके, राइट, उसको कमर्शियल यूज में डाल सके. और इस सब के वजह से क्या हो रहा है कि लैंड की जो क्वालिटी है वो काफी ज्यादा बिगड़ रही है, एंड अ लॉट ऑफ डिग्रेडेशन, अ लॉट ऑफ डिजर्टिफिकेशन, सूखा पड़ रहा है, सॉइल की क्वालिटी खराब हो रही है, लैंड स्लाइड हो रहा है, राइट. तो ये पिक्चर मैंने राइट आई हैव टेकन इट फ्रॉम योर बुक, राइट. तो आप देखोगे ये दो पिक्चर्स, दिस लुक्स लाइक मोर ऑफ अ रूरल एरिया ऑफ अ विलेज, राइट. इसमें क्या चेंजेस दिख रहे हैं आपको, लुक एट इट वेरी केयरफुली, राइट, एंड व्हाट आर द चेंजेस दैट यू कैन सी. लुक एट दीज चेंजेस एंड राइट अबाउट दीज चेंजेस इन द चैट बॉक्स. लेट्स सी व्हाट आर द काइंड ऑफ इंटरेस्टिंग रिस्पॉन्सेज दैट यू कम अप विद. लुक एट द काइंड ऑफ हाउसेज दैट आर देयर, लुक एट द काइंड ऑफ यू नो जस्ट द वेरियस डिफरेंसेज दैट यू कैन सी, राइट, कि लोगों का फार्मिंग पैटर्न कैसा है, कैन यू सी डिफरेंस इन दैट. Similarly, in the next picture, this looks more like an urban area. What is the difference that you can see? Can you see more buildings? Can you see less buildings? What do you see? कौन ज़्यादा ऐसे cramped लग रहा है? कौन ज़्यादा ऐसे लग रहा है कि बहुत चीज़ें लग रख दी, घुसा दी? So this sort of says कि how over the time, the way we use land and the way we utilize land have changed, right? This gives you a very beautiful picture. आप आज अपने, you know, I'll give you an interesting activity, okay? आप आज जिस लोकेलिटी में उसका एक पिक्चर लो एंड देन कम बैक आफ्टर हियर, यू नो, कम बैक टू टेक अ पिक्चर ऑफ दैट सेम प्लेस इन 10 इयर्स. आई एम श्योर कि उन 10 सालों में आपको कितने सारे डिफरेंस लगेंगे इन द वे इन विच द लैंड अराउंड योर कम्युनिटी और द लैंड वेयर यू लिव इज बीइंग यूज्ड. इट्स एन इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट एंड आई थिंक यू ऑल शुड ट्राई एंड डू दैट एक्सपेरिमेंट. आई थिंक इट विल बी फन. ओके, ऑलराइट. अब हमने देख लिया कि लैंड का पैटर्न चेंज हो रहा है, इसकी वजह से पॉपुलेशन बढ़ रही है, इसीलिए पहले जो कम्युनिटी लैंड था, पहले जो इतनी सारी फॉरेस्ट थी, ये सब जो सब था, अब वो कैसे चेंज होकर ज्यादा ज्यादा कमर्शियल लैंड में बन रहा है, राइट. तो उसकी वजह से लैंड की जो क्वालिटी है वो काफी डिग्रेड हो रही है, लैंड स्लाइड्स हो रहे हैं, डिजर्टिफिकेशन हो रहा है, सॉयल इरोजन हो रहा है. तो अब हमने देख तो लिया कि लैंड की क्वालिटी डिग्रेड हो रही है. नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देन कम्स इज वॉट वी शुड डू टू कंजर्व लैंड, राइट. ये जो पॉपुलेशन ग्रो हो रही है, जैसे जैसे पॉपुलेशन ग्रो हो रही है वैसे वैसे लोगों के डिमांड्स बढ़ रहे हैं, राइट. जितनी ज्यादा पॉपुलेशन उतना ज्यादा खाना, तो उतना ज्यादा एग्रीकल्चरल लैंड टू प्रोड्यूस दैट फूड, उतना ज्यादा रहने की जगह, तो उतने कम फॉरेस्ट और उतनी ज्यादा यू नो बिल्डिंग्स, उतनी ज्यादा इंडस्ट्रीज टू प्रोड्यूस थिंग्स, राइट. सो द लैंड इज बीइंग पुट टू मोर एंड मोर डिफरेंट यूज एंड द ग्रीनरी इज डिक्रीजिंग, राइट. So this has led to large-scale destruction of forest or arable land, right? So now what happens is, तो land जो है उसकी जो quality है वो as a resource है वो deplete हो रही है, वो नीचे जाती जा रही है, it's decreasing. So now it's high time that we do something to conserve this land, because ऐसे ही अगर population बढ़ता चला गया और ऐसे ही हम land as a resource को degrade करते गए, उसको misuse करते गए, उसको overuse करते गए, तो यू नो वॉट विल आर फ्यूचर जनरेशन डू. रिमेंबर सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो हमने पहले चैप्टर में पढ़ा था, टू यूज द रिसोर्सेज इन सच अ वे कि सिर्फ वी आर एबल टू मीट द नीड्स ऑफ द प्रेजेंट जनरेशन, बट साथ ही साथ वी आर एबल टू कंजर्व समथिंग फॉर द फ्यूचर जनरेशन ऑल्सो, राइट. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में सोचो, तो उसके लिए कंजर्व करना जरूरी है, आने वाली पीढ़ी के लिए, फ्यूचर जनरेशन के लिए, और खुद के लिए भी कंजर्व करना जरूरी है. सो व्हाट आर द डिफरेंट वेज इन विच वी कैन डू? एफॉरेस्टेशन, प्लांटिंग मोर ट्रीज, लैंड रिक्लेमेशन, लैंड को रिक्लेम करना और उसकी क्वालिटी को बेहतर करना, राइट. साथ ही साथ जो हम फर्टिलाइजर्स डालते हैं, जो पेस्टिसाइड्स डालते हैं, जो केमिकल्स डालते हैं क्रॉप्स को उगाने के लिए, उसको देख के यूज करना, ताकि जो सॉइल की क्वालिटी है, जो लैंड की क्वालिटी है, वो ओवर यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स की वजह से खराब नहीं हो. साथ ही साथ ओवर ग्रेजिंग, दैट इज चरना, जो यू नो यू विल सी पीपल जो अपने भेड़ बकरियों को लेके और एनिमल्स दैट दे डोमेस्टिकेट, यू नो दे मूव देम फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर सो दैट दे कैन ग्रेज लैंड, राइट, टू प्रिवेंट दैट दे डोंट ओवर ग्रेज, वो भी चेक करना. सो दीज आर सम ऑफ द थिंग्स that you can do to ensure that land as a resource is conserved and used sustainably.
right? And to prevent this degradation and depletion of land resource. That was the third, that was the first resource that we studied about. Studied about land, we studied about the different, you know, uses of land. Land could be used for mining, agriculture, industry, whatever. And the usage of the land usually depends upon the topography, the characteristic, or it depends upon, you know, the climate of the land, right? Ki wo kya cheez ke liye use hoga, right? Similarly, we also saw ki, you know, ki because of the growing population, land use pattern mein kya change aa raha hai, right? And what are the two different types of lands, private land and community land. And what can we do to conserve this degradation of land, right? So these are the various things that we studied, land use, land as a resource, and land degradation, and how can we conserve them. Now similarly, let's look at another resource, right? Soil. Soil is a resource because it helps to satisfy our needs. It is through soil that you can grow crops. It is through soil that you can grow plants, right? Which gives you oxygen, which gives you food. Without soil, will you be able to satisfy your need for food, your need for fresh air, right? No. So soil is a resource that helps to satisfy our needs, and it has some utility and it has some value, right? So what is soil? Soil is basically the thin layer of grainy substance that covers the surface of the earth. So earth's surface is covered by a thin layer of grainy substance, and that layer is known as soil, right? Similarly, the different varieties of soil. But the different varieties of soil, you must have heard alluvial soil, red soil, black soil, right? Various varieties of soil. But these are different varieties of soil here. That is determined by the landform. Ki land ka type kaisa hai. Us hisab se ye pata hoga ki wo soil kaisa hai. Jaise red soil ko specific. Alluvial soil is usually found near river areas, right? Near plains, near river plains, right? So similarly, wo landform kaisa hai? Wo land ki topography, wo land ki characteristic kaisi hai? That will determine the kind of soil and the kind of plants that can be grown in that soil. The different kinds of crops that can be grown in that soil. Right, and now soil is made up of three substances. It's made up of organic matter, of course. Like you usually say, like cow dung and all of these are organic matters. You add it to the soil to make it more fertile. Minerals, soil mein kuch minerals hote hai, right? And it's also made about weathered rocks, rocks which have been weathered due to, you know, water and all of that, and then it is broken down, right? So soil is made up of three substances: organic matter, minerals, and weathered rock. And what is a fertile soil? You can call if a soil is fertile that it can be used to grow good crops, it can be used to grow trees, or matlab wo acha khad jise hum kehte hai, right? It is, a soil is considered to be fertile agar usme right amount of organic materials or minerals ho. Agar usme minerals aur organic materials ka ekdam right mixture ho, ekdam sahi mishran ho, to use hum us soil ko fertile kehte hai jispe bahut acche crops ugte hai, राइट right? जिसमें बहुत बड़े बड़े और अच्छे प्लांट्स या ट्रीज या उगाए जा सकते हैं, राइट? सो दैट इज व्हाट मेक्स अ सॉइल फर्टाइल. नाउ देयर आर टू मेजर रीजंस जिसकी वजह से सॉइल की क्वालिटी खराब हो रही है, जिसकी वजह से सॉइल डिग्रेड हो रहा है, राइट? वन इज सॉइल इरोजन, दैट इज इरोडिंग द क्वालिटी ऑफ द सॉइल. दैट इज जब सॉइल का जो टॉप लेयर है, सॉइल खुद एक थिन लेयर है, बट सॉइल में भी काफी सारे लेयर्स होते हैं दैट वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट. बट जब वो टॉप लेयर ऑफ द सॉइल, विच इज बेसिकली द फर्टिलिटी ऑफ द सॉइल, जब वो रिमूव हो जाता है तो उसे हम कहते हैं सॉइल इरोजन. दैट इज नोन एज सॉइल इरोजन. एंड सॉइल डिप्लीजन, दैट इज जब सॉइल का जो मिनरल है, जब सॉइल की जो ऑर्गेनिक मैटर है, ये सारी चीजों की जो क्वांटिटी डिक्रीज हो जाती है एक सॉइल में, दैट इज नोन एज सॉइल डिप्लीशन, राइट? या फिर इन जनरल द डिक्रीज इन द क्वांटिटी ऑफ द सॉइल. और ये किन कारणों के वजह से होते हैं? जो सॉइल इरोजन, रिमूवल ऑफ द टॉप लेयर, और द डिक्रीज इन द क्वांटिटी ऑफ द सॉइल, और डिक्रीज इन द ऑर्गेनिक मैटर या मिनरल्स, ये किन वजह से होता है? डिफॉरेस्टेशन, दैट इज प्लांट्स काटने के वजह से, राइट? एज आई टोल्ड यू, इट इज प्लांट्स विच होल्ड द सॉइल टुगेदर, राइट? और अगर तुमने हटा दिया तो देर आर हाई चांसेस कि उसकी ऊपर की क्वालिटी खराब हो जाए, या फिर यू नो उसको राइट मिनरल्स ना मिले. ओवर ग्रेजिंग, अगर तुम ज्यादा ग्रेज करवा रहे हो, ज्यादा अपने एनिमल्स को वो फूड फॉर्डर या ग्रेज करवा रहे हो, फर्टिलाइजर्स ज्यादा यूज करते हो, तो जो ऑर्गेनिक मैटर्स और मिनरल्स है उसका प्रपोर्शन खराब हो जाता है. अगर लैंडस्लाइड्स हो रही है, राइट,
उसके वजह से सॉइल की क्वालिटी खराब हो जाती है, फ्लड्स के वजह से अगेन द टॉप लेयर गेट्स रिमूव्ड, एक्सेसिव वाटर हो जाता है, रेन वॉश, सिमिलरली वेरी हैवी रेनफॉल. तो कभी कभार नेचुरल कंडीशंस, ह्यूमन मेड कंडीशंस, दोनों कंडीशंस के वजह से सॉइल इरोड हो सकता है या सॉइल डिप्लीट हो सकता है, राइट. सॉइल की क्वालिटी खराब हो जाती है, सॉइल डिग्रेड हो सकता है, राइट. बट मोस्ट ऑफ दीज आर ह्यूमन मेड कंडीशंस. अगर आप रेनफॉल के पैटर्न में भी चेंज देख रहे हो, वो क्यों हो रहा है? क्लाइमेट में चेंज हो रहा है. क्लाइमेट में चेंज क्यों हो रहा है? क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से पॉल्यूशन ज्यादा बढ़ रहा है, क्लाइमेट में चेंज हो रहा है. सो ऑल ऑफ दैट हैपेंस, राइट. एसिड रेन क्यों हो रहा है? ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से. लैंडस्लाइड्स क्यों हो रही है? ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से. फ्लड्स मोस्टली ह्यूमन एक्टिविटी. सो व्हाइल सम ऑफ दीज माइट हैव नेचुरल रीजंस, बट दे आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली टू डू विद ह्यूमन एक्टिविटी ओनली. इट इज द एक्टिविटीज दैट वी डू, द थिंग्स दैट वी डू टू नेचर, बिकॉज ऑफ विच सॉइल की क्वालिटी काफी ज्यादा डिग्रेड हो रही है, उसकी काफी ज्यादा खराब हो रही है. Now let's see what the different factors that affect the formation of soil. Again, I've taken this picture right from your book because I think ये काफी apt picture है. और अगर अगर आपके exam में ये question जो काफी common है that what are the factors that affect soil formation, अगर आप ये पांचों factors के बारे में लिख के आते हो और ये diagram बनाते हो तो आपको full number लाने से कोई नहीं रोक सकता, right? So one is the parent rock. राइट, दैट इज जो भी पेरेंट रॉक होगा जिससे एक सॉइल बनता है. देयर डिफरेंट काइंड ऑफ रॉक्स, राइट. इग्नियस रॉक, ऐसे डिफरेंट काइंड ऑफ रॉक्स होते हैं, राइट. सो एंड देयर फॉर्म्ड इन डिफरेंट वेज. सो एक सॉइल का मोस्ट इंपॉर्टेंट रॉक क्या है, पेरेंट रॉक क्या है, वो बताएगा कि सॉइल का कलर कैसा होगा, उसका टेक्स्चर कैसा होगा, उसमें क्या मिनरल कॉन्टेंट होगा, परमिएबिलिटी कैसी होगी. परमिएबल मतलब वॉटर या फिर कोई चीज कैसे पास कर सकता है उससे, ठीक है, उसको परमिएबिलिटी कहते हैं. उसका कंटेंट कैसा होगा, वो ये सारी चीजें डिटरमाइन होगा कि उसका पेरेंट रॉक क्या है, उसका मोस्ट इंपॉर्टेंट रॉक क्या है. फिर उस जगह का क्लाइमेट कैसा है, उसमें रेनफॉल कैसा है, वहां पे टेम्परेचर कैसी है, वहां पे वेदरिंग कैसे हो रही है, मतलब रॉक्स कैसे वेदर हो रहा है, वो भी डिटरमाइन करता है कि सॉइल का फॉर्मेशन कैसा होगा. साथ ही साथ टाइम, कि जितना सॉइल यू वुड हैव नोन कि even a small quantity of soil, even a centimeter of soil takes a lot of time, millions of years to be formed, right? So wo soil kitne time mein form hua hai, wo uski thickness determine karega ki wo soil kitna thick hai, right? Uske baad flora, fauna aur microorganisms kya hai wahan pe. Kuch microorganisms wo soil ke sath mil kar aur kuch dead bodies ko decompose karke, kuch kuch gases chhod kar उस सॉइल की हम्मस फॉर्मेशन को इफेक्ट करता है, जिससे उस सॉइल की क्वालिटी के बारे में पता लगता है. फाइनली रिलीफ फीचर्स, कि वो सॉइल का एल्टीट्यूड क्या है, कितनी ऊपर फाइंड किया गया है, स्लोप क्या है, दैट विल डिटरमाइन कि कितना सॉइल एक जगह पे एक्यूमुलेट होता है या कितना सॉइल एक जगह पे पाया जाता है. तो दीज आर द फाइव फीचर्स दैट अफेक्ट कि एक सॉइल कैसे फॉर्म होता है. तो सॉइल द थिन लेयर इन एनी पर्टिकुलर प्लेस is formed by these five factors. और ये पांचों factor मिलके affect करता है कि वो soil किस प्रकार का बनेगा, वो soil की quality कैसी होगी, which kind of crops will be suitable to be grown in that soil, right? So make sure that you write about all of these features जब आपके आपसे exam में पूछा जाता है factors affecting soil formation. So that now let's look at the soil profile. What is the profile of the soil? What are the different layers? The top soil, जहां पे वेजिटेशन होती है, दैट इज कॉल्ड द टॉप सॉइल. उसके नीचे होता है सब सॉइल, जिसमें सैंड, सिल्ट, क्ले मिलता है. उसके बाद आता है वेदर्ड रॉक मटेरियल, और सबसे नीचे होता है पेरेंट रॉक. सो दीज आर द डिफरेंट लेयर्स और डिफरेंट प्रोफाइल्स ऑफ एनी सॉइल. कोई भी सॉइल ले लो आप, अपने हाथ में कोई भी सॉइल ले लो, हर सॉइल में वो चार लेयर आपको मिलेगा ही मिलेगा. ओके, अब आपने देख लिया कि सॉइल इरोड हो रहा है, सॉइल डिप्लीट हो रहा है. So now under various factors, deforestation हमने पढ़ा, mining हमने पढ़ा, landslides पढ़ा, rain wash पढ़ा, floods पढ़ा, all of these things that we saw. Now let's see कि अब इस degradation को prevent करने के लिए हम क्या methods use कर सकते हैं, जिससे हम soil को conserve कर पाए, बचा पाए. Why? Sustainable development. Soil is an important resource. उसके साथ हमें उसे conserve करने की जरूरत है. So they're basically seven different methods that we will be talking about, right? And हर method के साथ मैं आपको एक picture दिखाऊंगी ताकि आपको एक visual memory बन जाए कि वो method exactly होता क्या है, right? So मैंने ये table बना दिया है आपकी convenience के लिए, हर method के लिए. What is the name of that method? What is it? कि what is the method? What happens in the method?
एंड हाउ डज इट हेल्प इन कंजर्विंग द सॉइल, राइट? सो पहला मेथड है मल्चिंग. सो व्हाट हैपेंस इन मल्चिंग, दैट द एरिया बिटवीन द सॉइल इज कवर्ड विद ऑर्गेनिक मैटर. सो लेट्स से यहाँ पे सॉइल है, बीच में कुछ एरिया है, फिर सॉइल है. तो जो एरिया है सॉइल के बीच में उसको आप यू नो ऑर्गेनिक मैटर लाइक स्ट्रॉ या कोई भी और ऑर्गेनिक मैटर से कवर कर देते हो. क्यों करते हो? इससे क्या होता है, जो सॉइल है उसका मॉइस्चर रिटेन होता है, उसका मॉइस्चर फ्लो नहीं होता, इट गेट्स रिटेन इन दैट प्लेस. इसीलिए आप मल्चिंग करते हो. दिस इज हाउ मल्चिंग इज डन. देखिए दो सॉइल है उसके बीच में स्ट्रॉ जैसे पाइप तरह के लगा दिए गए ताकि यहाँ का जो एरिया ऑफ दिस जो एरिया का जो सॉइल है उसका जो मॉइस्चर है वो रिटेन कर पाए. सेकेंड इज कॉन्टूर बैरियर्स. कॉन्टूर बैरियर्स में क्या होता है कि स्टोन्स, ग्रास, ये सारी चीजें यूज करी जाती है टू बिल्ड बैरियर्स अलोंग द कॉन्टूर्स, राइट? एंड ट्रेंचेस आर मेड इन फ्रंट ऑफ द बैरियर्स. साथ ही साथ वो ट्रेंचेस भी बना देते हैं ऐसे कलेक्ट करने के लिए, कुछ ऐसे कलेक्टिंग सब्सटेंसेस इन फ्रंट ऑफ द बैरियर्स ताकि वाटर कलेक्ट हो जाए और वो वाटर जो सॉइल है उसको वॉश अवे ना करे, है ना? तो ये सब चीजें वो कर देते हैं. इससे सॉइल की फर्टिलिटी बनी रहे और सॉइल का जो टॉप लेयर है जहाँ पे मोस्टली वेजिटेशन होता है, जो सबसे फर्टाइल लेयर है, वो वॉश होके जाए ना. नाउ दिस इज कॉन्टूर बैरियर्स, राइट? अगर आपने देखा होगा कि स्टोन्स, ग्रास यूज कर दिए गए हैं बीच बीच में ताकि क्या होगा, वाटर आए तो वाटर यहीं पे रुक जाए और कलेक्ट हो जाए और वो पूरा ऐसे फ्लो होते हुए धड़ धड़ नहीं जाए और टॉप सॉइल को वॉश अवे ना करे. एंड ये ट्रेंचेस है, ये जो ग्रीन कलर के आप देख रहे हो, राइट? एंड ये जो ब्राउन कलर के देख रहे हो, दे आर रॉक्स एंड ग्रासेस विच आर यूज टू मेक बैरियर्स अगेंस्ट दीज कॉन्टूअर्स. नाउ नेक्स्ट मेथड इज रॉक डैम. सो व्हाट हैपेंस, एज द नेम सजेस्ट, रॉक्स आर पाइल्ड. एक सॉइल का इतना बड़ा स्ट्रेच है, एक एग्रीकल्चरल लैंड है, काफी सॉइल का स्ट्रेच है जहां पे प्लांट्स उगाए गए हैं, वहां पे रॉक्स को पाइल करके एक डैम तरीके का बना दिया गया, बैरियर तरीके का बना गया ताकि क्या होता है कि जो फ्लो ऑफ वाटर है वो स्लो डाउन हो जाए, ठीक है? अगर वाटर जा भी रहे तो रॉक्स के बीच में से सीप होके धीरे धीरे जाए, ना कि एकदम तेजी से जाए और पूरे सॉइल को वॉश अवे कर दे, राइट? और वो गुलीज को प्रिवेंट करे, जो गुलीज आती है सॉइल के साथ, उस जो वाटर के साथ, उसको प्रिवेंट करे और सॉइल की बचत हो, उसका लॉस नहीं हो. दिस इज बेसिकली रॉक डैम. रॉक का इतना बड़ा, तो वाटर जाएगा बट धीरे धीरे जाएगा, उतना जाएगा कि वो सॉइल को फर्टाइल कर पाए, ना कि इतने तेजी से जाए कि वो गुलीज को अपने साथ लेके जाए और यू नो वाटर और सॉइल का बिल्कुल लॉस कर दे. नेक्स्ट वन इज इंटरक्रॉपिंग. व्हाट हैपेंस इन इंटरक्रॉपिंग, राइट? डिफरेंट क्रॉप्स आर ग्रोन इन ऑल्टरनेट लेयर्स. तो एक एक पे सपोज आप राइस उगा रहे हो, दूसरे पे आप सोया उगा रहे हो. आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल, ओके? सो ऑल्टरनेट लेयर्स पे राइस सोया, राइस सोया, राइस सोया, राइट? एंड इससे क्या होता है कि जो सॉइल को प्रोटेक्ट कर पाते हो, अगर जब भी रेन वॉश होता है तो वो रेन वॉश उस वजह से नहीं होता. सो दिस इज इंटरक्रॉपिंग. यू वुड सी टू डिफरेंट वराइटीज ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन इन ऑल्टरनेट लेयर्स और बीच बीच में जगह भी छोड़ दिया गया ताकि यू नो द जो सॉइल का जो लॉस है वो प्रिवेंट हो पाए. उसके बाद आता है टेरेस फार्मिंग. व्हाट हैपेंस इन टेरेस फार्मिंग? टेरेस फार्मिंग यूजुअली हैपेंस इन माउंटेनियस एरियाज या वेरी वेरी हिली एरियाज, जिसमें क्या होता है कि जो माउंटेन है वो ऐसे स्लोप है, ठीक है? तो उसको फ्लैट स्टेप्स या टेरेसेस की तरह, स्टेप्स की तरह काट देते हैं और फिर वहां पे क्रॉप्स ग्रो किया जाता है. अदरवाइज माउंटेन पे क्रॉप्स ग्रो करना विल बी वेरी डिफिकल्ट, इसीलिए उसको करते हैं ताकि कभी लैंडस्लाइड्स भी हो, कुछ हो, तो वो अगर जाए तो ऐसे धड़ करके नीचे नहीं जाए, यू नो इट जस्ट डजंट फॉल ऑफ. वो स्टेप्स उसको एक यू नो इट एक्ट्स एज अ बैरियर ताकि सॉइल इरोजन ना हो. दैट इज नोन एज टेरेस फार्मिंग. सो दिस इज टेरेस फार्मिंग. देखिए धीरे धीरे स्टेप्स की तरह काट गया एंड देन योर यू नो डिफरेंट काइंड ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन यूजली टेरेस फार्मिंग के थ्रू. कॉफी, टी, कैश क्रॉप्स, ये सारी चीजें उगाई जाती है. नेक्स्ट इज शेल्टर बेल्ट्स. What are shelter belts in dry and coastal areas, right? Like Chennai हो गया, it's like a coastal area which is near the sea, Vishakhapatnam, ये सारी Mumbai, all of these dry and coastal areas, इसमें क्या होता है? Rows of trees are planted, ठीक है? एक साथ काफी सारे rows plant कर देते हैं, जिससे क्या हो? Usually इस जगह पे winds काफी ज्यादा होती है, तो usually अगर wind का flow काफी ज्यादा हो, तो it might, you know, wash away or it might just blow away the top layer of the soil or remove the soil cover, right, with the flow of the wind. So to prevent that, using a lot of trees, because usually जब काफी बड़े बड़े और घने घने trees होते हैं, the wind passes through that and that reduces the flow of the wind and thus preventing the layer of the soil to be washed away from the wind flow. So that is shelter belts. This is shelter belts. देखिए काफी ऐसे sea के सामने एकदम घने
तरीके से यू नो ग्रासेस और ट्रीज प्लांट कर दिए गए टू रिड्यूस द विंड फ्लो. एंड द लास्ट वन इज कॉन्टोर प्लॉइंग. वॉट इज काउंटर प्लॉइंग? प्लॉइंग पैरेलल्स टू द काउंटर ऑफ अ हिल स्लोप. राइट, पैरेलली यू नो एक दूसरे के पैरेलल काउंटर्स पे चीजें प्लांट कर देते हैं इन अ हिल स्लोप. अगेन इट इज डन ऑन अ स्लोप लाइक टेरेस फार्मिंग, ताकि वो नेचुरल बैरियर की तरह एक्ट करे, ताकि अगर वाटर अगेन फ्लो हो तो वो सॉइल को वॉश अवे ना करे. दिस इज काउंटर प्लाउइंग. राइट, पैरेलली देखिए, पैरेलली इसको वो कर दिया गया, पैरेलल पैरेलल है ना, ताकि अगर वाटर फ्लो भी हो तो वो यहीं पे रुक के धीरे धीरे फ्लो ना कि ऐसे तेजी से जाए और वॉश ऑफ कर दे. सो दीज वर द सिक्स डिफरेंट मेथड, सेवन डिफरेंट मेथड्स: काउंटर प्लाउइंग, शेल्टर बेल्ट, टेरेस फार्मिंग, इंटरक्रॉपिंग, रॉक डैम, काउंटर बैरियर्स एंड मल्चिंग. राइट, अगेन आपने एक काफी अच्छी चीज नोटिस की होगी इन ऑल ऑफ दीज डिफरेंट मेथड्स, कि डिपेंड्स कि उस जगह का क्लाइमेट कैसा है, डिपेंड्स कि उस जगह की टोपोग्राफी कैसी है, दैट विल ऑल्सो डिटरमाइन कि सॉइल कौन सा मेथड यूज करते हो. जैसे अगर माउंटेन्स है तो आप टेरेस फार्मिंग और काउंटर प्लाउइंग यूज करोगे, बट इफ इट इज नियर यू नो ड्राई और कोस्टल एरिया में तो आप शेल्टर बेल्ट्स यूज करोगे. फिर रॉक डैम आप यूजुअली एक रिवर प्लेन के सामने यूज करोगे. तो डिपेंड्स अपॉन द क्लाइमेट एंड द टोपोग्राफी ऑफ द लैंड, द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द लैंड, ऑल्टीट्यूड, ये सारी चीजें डिटरमाइन करेंगी कि आप सॉइल को कंजर्व करने के लिए भी कौन सा टेक्निक यूज करोगे. सो दैट वॉज अबाउट द सेकेंड रिसोर्स दैट वी स्टडीड अबाउट टूडे, दैट वॉज सॉइल. वी स्टडीड वॉट इज सॉइल, द थिन लेयर, right, of grainy substance which covers the earth is called soil. We saw the different factors that affect soil formation. We saw that soil erode kyun ho raha hai, soil degrade kyun ho raha hai, what are the different factors which lead to soil erosion, that is removal of the top layer, or soil depletion, that is reduction in the quantity and quality of soil. Then we saw the soil profile, the five different factors that affect this this what kind of a soil it will be, and what are the different, the four different soil profiles, right? And finally that we studied that how can we conserve, what are the seven different techniques that we can use to conserve soil depletion and soil erosion to ensure that we are able to conserve through sustainable development soil as a resource. So in this class we covered the first two resources together, that was land and soil. Make sure to answer the questions that I've asked in the chat box as you go through the lecture, right? So that's it from my side for today. Next class I will come back again at the same time, 6:30, to cover the second part of this chapter. But before that, right after this class, don't forget to go and check out both the Plus and Iconic subscription and avail the benefits and get flat 10% off on both the subscriptions using my code NA01. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए, ताकि अदर पीपल कैन ऑल्सो बेनिफिट फ्रॉम इट. एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब ऑन दिस चैनल टू, सो दैट यू आर रिमाइंडेड एवरी डे टू कम ऑन दिस चैनल एंड गेट ऑन दिस जर्नी ऑफ मेकिंग सोशल साइंसेज फन विद मी ऑन दिस प्लेटफॉर्म अनअकैडमी. लेट्स क्रैक इट टुगेदर.